पाकिस्तान के मरूफ लीजेंड कॉमेडियन माजिद जहांगीर 10 मई उन्नीस को कराची में पैदा हुए उनके वालिद का ताल्लुक सुबह पंजाब और उनकी वालदा का ताल्लुक़ हैदराबाद दक्कन से था माजिद जहांगीर ने अपने फनी सफर का आगाज उन्नीस में मारूफ लीजेंड कॉमेडियन मुइन अख्तर के साथ पीटीवी के मजाया प्रोग्राम सात रंग से किया अस्सी की दिहाई में उन्होंने पीटीवी की मशहूर ज़माना कॉमेडी ड्रामा सीरीज फिफ्टी फिफ्टी से शोहरत पाई बड़े फ्रेश रुश लग रहे हो का वोट डाल दिए का अरे तो कहाँ ना डालते भाई अरे वोट तो हमारा कम ही फरीदा है तो वोट डालने के लिए तो हम गए थे अरे आ जाइए भाईजान भाईजान पत्ता पत्ता भूटा भूटा क्या बात है भाईजान आपको तो बहुत इस्तक वाली कमेटी के सर सब जो शादा आपने आपने जाना किधर है जाना किधर नहीं होकी मौकी का मैच मेच देखेंगे दिया भाईजान वो आस्टो ट्रफ मास्टो ट्रफ लगाया नहीं वही देखेगा हम लोग आपके पास टिकट है टिकट को छोड़िए आप गुप्त शनिद कीजिए कुछ फरमाइए है गुप्त की जरूरत नहीं आप पहले ऐसा कीजिए उधर से टिकट ले और फिर आप अंदर भाई जान पहले हम लोग का बात सुनिए गुप्ता सुनिए तो आप फिलहाल आप पहले उधर से टिकट लें प्रोग्राम फिफ्टी फिफ्टी से माजिद जहांगीर के साथ साथ अदाकार इस्माइल तारा जेबा शहनाज बुशरा अंसारी और अशरफ खान ने भी जबरदस्त मकबूलियत हासिल की फिफ्टी फिफ्टी में माजिद जहांगीर और इस्माइल तारा की जोड़ी को बेहद पसंद किया गया पांच बरस तक मुसलसल नशर होने वाले इस कॉमेडी शो में माजिद जहांगीर ने मरकजी किरदार अदा किया माजिद जहांगीर उन्नीस सौ पिचासी में मुलाजमत की घर से अमेरिका चले गए और 23 वर्ष तक वहां मुकम रहे अमेरिका से वापस आने के बाद उन्होंने दोबारा शोबिस की दुनिया में कदम रखा और डॉक्टर आमिर लिया हुसैन के साथ एक टीवी शो में काम किया 2010 में उन्होंने कॉमेडी शो खबरनाक में परफॉर्म किया माजी जहांगीर ने अपने फनी करियर के दौरान पैंतीस से जायद स्टेज शोज के अलावा चार उर्दू फिल्मों में भी अदाकारी के जौहर दिखाए दो में उन पर फॉलिज का हमला हुआ और वो चलने फिरने से माजूर हो गए बीमारी के उन्हें शदीद माली मुश्किलात का सामना करना पड़ा हत्या के उन्हें अपने इलाज के लिए सड़कों पर भीख मांगना पड़ी उनकी कसम पुरसी को देखते हुए हुकूमत सिंध की जानब से उन्हें माली इमदाद के लिए चार लाख रुपए का चेक पेश किया गया जबकि 2018 में चेयरमैन बहरिया टाउन मलिक रियाज हुसैन की हिदायत पर बहरिया टाउन हॉस्पिटल की वाइस प्रेसिडेंट डॉक्टर शाजिया आसिम ने उन्हें बहरिया टाउन लाहौर के बहरिया में वाक़ पांच मरला मकान की दस्तावेजात और चाबिया पेश की दो में माजिद जहांगीर की अहलिया सबा माजिद वफात पा गयी यहाँ ये बात काबिल जिक्र है कि माजिद जहांगीर के दो बेटे और दो बेटियां हैं लेकिन वो अपनी अहलिया के हमरा अकेले जिंदगी बसर कर रहे थे अहलिया की वफात के बाद वो बिल्कुल तनहा हो गए और उनकी औलाद ने कभी उनकी खैरियत दरियाफ्त न की ऐसे में माजिद जहांगीर की मुंह बोली बेटी आसिया बीबी ने उनकी जिंदगी के आखिरी पांच माह तक उनकी सगी औलाद की तरह खिदमत की माजिद जहांगीर की बेटी वजीरा ने उन्हें फोन किया लेकिन उनसे मिलने नहीं आई उन्नीस में माजिद जहांगीर को पाकिस्तान की जानब से उनकी फनी खात के एतराफ़ में प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस जबकि दो हजार बीस में तमगा इम्तियाज से नवाजा गया माजिद जहांगीर एक माह कबल अपने घर में बैठ से गिर गए जिसके बायस उनकी रीढ़ की हड्डी में फ्रैक्चर हो गया उनको सांस का मर्ज पहले से लाक था जो मज़ीद शिद्दत अख्तियार कर गया और बिल आखिर दस जनवरी दो हज़ार तेईस को वो इस दुनिया फ़ानी से कूच कर गए